किसी भी मोबाइल में कैसे स्पीकर वॉल्यूम को बढ़ाया जा सकता है। जब से आपने यहाँ पे मोबाइल लिया है ना, तब से यहाँ पे क्या है, स्पीकर वॉल्यूम बहुत ही ज्यादा यहाँ पे कम आती है। या फिर ऐसा भी हो सकता है, पहले आपके मोबाइल में यहाँ पे स्पीकर वॉल्यूम अच्छे से आती थी, बाद में यहाँ पे क्या है, स्पीकर में अच्छे से आवाज नहीं आ रही है, प्रॉब्लम यहाँ पे हो रही है। तो कैसे यहाँ पे स्पीकर वॉल्यूम को 3 गुना 4 गुना ज्यादा यहाँ पे बढ़ाने वाले हैं, जिससे यहाँ पे क्या होने वाला है, जितने भी यहाँ पे स्पीकर में प्रॉब्लम होती है ना वॉल्यूम से रिलेटेड, वो यहाँ पे क्या फिक्स यहाँ पे होने वाली है। चाहे फिर यहाँ पे जैसा मर्जी मोबाइल क्यों ना हो, आपको यहाँ पे कंप्लीट सॉल्यूशन मिलने वाला है। जितने भी यहाँ पे सीक्रेट सेटिंग बताने वाला हो ना, आपको यहाँ पे क्या है, एक एक करके उनको यहाँ पे सिस्टम वाइज सेट करना है। थोड़ी सी वो सेटिंग आपके मोबाइल में ऊपर नीचे यहाँ पे हो सकती है, उन सेटिंग को यहाँ पे फाइंड करना होगा, जिससे यहाँ पे प्रॉब्लम फिक्स होने वाला है। अब यहाँ पे बात करते हैं नंबर 1 सेटिंग के बारे में। आपको यहाँ पे जाना है मेन सेटिंग में, फिर आपको यहाँ पे जाना होगा साउंड एंड वाइब्रेशन वाली सेटिंग में। हर एक मोबाइल में यहाँ पे क्या है, अलग से सेटिंग दी रहती है। जैसे आप यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाली यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे ना, आप यहाँ पे देखेंगे काफी सारे यहाँ पे सेक्शन देखने को मिलने वाले हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे सेटिंग करने वाले हैं बेसिक सेटिंग। इसको मैं यहाँ पे काउंट नहीं करने वाला हूँ, ये तो आपको यहाँ पे ऑलरेडी पता है, लेकिन आपको यहाँ पे एक बार इसको यहाँ पे चेक करना है, क्या यहाँ पे रिंगिंग वॉल्यूम ओके है, मीडिया रिलेटेड वॉल्यूम यहाँ पे क्या है, फुल है, इनको यहाँ पे फुल में सेट करना है। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, अब देखिए नंबर 1 सेटिंग यहाँ पे कौन सी है, जिसको बोलते हैं वॉल्यूम बटन फंक्शन। जो आपका यहाँ पे कैसे होता है, रिंगटोन वॉल्यूम बटन फंक्शन में यहाँ पे सेट होता है ना, देख लीजिए यहाँ पे लिखा है वॉल्यूम बटन फंक्शन के नीचे रिंगटोन वॉल्यूम। आप यहाँ पे सोचते हैं कि हमने तो यहाँ पे क्या किया है, वॉल्यूम यहाँ पे कैसा रखा है, फुल यहाँ पे रखा है ना। देख लीजिए मैं आपको यहाँ पे चेक करके यहाँ पे दिखा रहा हूँ, हम यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम को यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं वॉल्यूम यहाँ पे क्या है, फुल है ना। फिर भी यहाँ पे क्या है, स्पीकर में ज्यादा आवाज क्यों नहीं आ रही है, क्योंकि वो यहाँ पे कैसे सेट है भाई, रिंगटोन में है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है, इसको यहाँ पे क्या है, मीडिया वॉल्यूम में यहाँ पे सेट कर देना है। ये यहाँ पे देख लीजिए, ऐसे करके आपको यहाँ पे सेट कर देना है। अब यहीं से वीडियो को स्किप नहीं करना है, मीडिया से ही रिलेटेड हम यहाँ पे इस वीडियो में सेटिंग करने वाले हैं, जहां से यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम इंक्रीज होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं नंबर 2 सेटिंग के बारे में। वो यहाँ पे कौन सी रहने वाली है, जिसको बोलते हैं ग्लोबल साउंड, यानी कि रियल साउंड टेक्नोलॉजी। कंपनी वालों ने ये फंक्शन पहले से दिया है ना। ये यहाँ पे कैसे होता है, डिफॉल्ट से यहाँ पे ऑफ होता है। ओवर 60 इयर्स ओल्ड के जो लोग हैं, उनको यहाँ पे क्या है, कम आवाज यहाँ पे सुनाई देती है, तब जाके यहाँ पे क्या है, कंपनी वालों ने ये फंक्शन दिया है। अगर आपके मोबाइल में यहाँ पे रियल साउंड टेक्नोलॉजी के यहाँ पे फंक्शन नहीं ना दिया है, तो हो सकता है इसकी जगह डॉल्बी यहाँ पे साउंड हो। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ओवर 60 ईयर ओल्ड में यहाँ पे सिलेक्शन आपको यहाँ पे कर देना है, डॉल्बी साउंड होगा इसकी जगह। अगर आपको यहाँ पे डॉल्बी साउंड का यहाँ पे फंक्शन नहीं ना मिल रहा है, तो मैं आपको यहाँ पे आगे बताने वाला हूँ किसके अंदर वो मिलने वाला है, बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। जो यहाँ पे फंक्शन दिया है, इसको आपको यहाँ पे ऑन करना होगा, जिससे यहाँ पे क्या होने वाला है, स्पीकर वॉल्यूम यहाँ पे इंक्रीज होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं अगली सेटिंग के बारे में। उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, वापस से आपको यहाँ पे मोबाइल की मेन सेटिंग में यहाँ पे आ जाना है। ये देख लीजिए यहाँ पे मेन सेटिंग में आ गया है ना। फिर आपको यहाँ पे जाना होगा मोबाइल के एडवांस सेटिंग, या फिर एडवांस सेटिंग हो सकता है, या फिर किसी के मोबाइल में सेटिंग किस नाम से हो सकती है, एडिशनल सेटिंग के नाम से यहाँ पे हो सकती है। देख लीजिए एडिशनल सेटिंग, मैंने यहाँ पे कैसे बोला, डॉल्बी साउंड के बारे में बोला ना, जो यहाँ पे किसके अंदर मिलने वाला है, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर यहाँ पे मिलने वाला है। जो एक्सेसिबिलिटी सेटिंग है, या तो वो ओपन दी रहती है मेन सेटिंग में, या फिर वो कैसे दी रहती है, एडिशनल सेटिंग के अंदर, या फिर एडवांस सेटिंग के अंदर यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी सेटिंग यहाँ पे दी रहती है। एक्सेसिबिलिटी में यहाँ पे अलग अलग आपको यहाँ पे सेक्शन देखने को मिल रहे हैं, या तो फिर ऊपर की साइड में होगी या फिर नीचे की साइड में होगी। आपको यहाँ पे जाना है हियरिंग वाले सेक्शन में, या फिर ऑडियो एंड ऑन स्क्रीन टेक्स्ट के नाम से यहाँ पे सेटिंग हो सकती है। यहाँ पे मोनो ऑडियो है ना, इसको यहाँ पे ऑन कर देना है, और यहाँ पे डॉल्बी सेटिंग को यहाँ पे फाइंड कर देना है। हो सकता है यहाँ पे अलग सेक्शन में यहाँ पे दिया हो, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर आपको यहाँ पे फाइंड करना और यहाँ पे ऑन कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे बात करते हैं अगली सेटिंग के बारे में। आपको यहाँ पे वापस से एडिशनल सेटिंग में यहाँ पे आ जाना है। आपको यहाँ पे एक सेटिंग फाइंड करनी है, जिसको बोलते हैं डेवलपर ऑप्शन। मैंने यहाँ पे काफी वीडियोस में बताया कैसे इसको यहाँ पे सेट किया जाता है। बिल्ड नंबर में 7 टाइम्स, या फिर MIUI वर्जन, या फिर OS वर्जन होगा, वहां पे 7 टाइम यहाँ पे टाइप करना। 2 सेटिंग हम यहाँ पे इसके अंदर करने वाले हैं। सबसे नंबर 1 की यहाँ पे सेटिंग रहने वाली है, जो यहाँ पे किस नाम से हो सकती है, लॉगर बफर साइज, जो यहाँ पे कैसे होती है, यहाँ पे 256K में होता है। जितना यहाँ पे कम में होगा ना, उतना यहाँ पे ऑडियो अच्छे से एक्सपोर्ट होगा
ऑडियो से यहाँ पे रिलेटेड सेटिंग है। उसके बाद देखिए अगली सेटिंग, आपको यहाँ पे एक सेटिंग फाइंड करनी है जिसको बोलते हैं अनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। ये यहाँ पे डिफॉल्ट से बंद है ना, इसको यहाँ पे क्या करना है, ऑन यहाँ पे कर देना है। स्पीकर वॉल्यूम यहाँ पे क्या है, इंक्रीज होने वाली है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं फाइनल सेटिंग के बारे में। जितने भी हमने अभी तक मीडिया से रिलेटेड सेटिंग की ना, अब हमें उन्हें यहाँ पे क्या करना है, एक्टिवेशन यहाँ पे कर देना है। आपको यहाँ पे क्या है, एक एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड करनी है, वो मैं आपको यहाँ पे वीडियो के बीच में बताने वाला हूँ। सबसे पहले इस एप्लीकेशन का यहाँ पे इंटरफेस समझते हैं। जैसे आप यहाँ पे इस एप्लीकेशन में जाएंगे, आपके सामने यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आने वाला है। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, ये जो यहाँ पे बूस्टर लिखा है ना ऊपर की साइड देख लीजिए, ये जो यहाँ पे बूस्टर लिखा है, इसको यहाँ पे क्या करना है, ऑन यहाँ पे कर देना है, जिससे यहाँ पे क्या होगा, स्पीकर यहाँ पे लाउड होने वाला है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या है, मोबाइल के जो यहाँ पे वॉल्यूम बटन दिए है ना, इसको यहाँ पे चेक करना है कि यहाँ पे फुल है, इसको यहाँ पे फुल में यहाँ पे सेट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, जो यहाँ पे नीचे की साइड में सेटिंग है, इसको यहाँ पे ऑन कर देना। क्या होगा, जब भी आप यहाँ पे मोबाइल को रिबूट करेंगे ना, तब भी यहाँ पे क्या है, सेटिंग काम करने वाली है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो बूस्टर वॉल्यूम है अपने मोबाइल के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सेट करना है 150% या फिर थोड़ा इससे ज्यादा। अगर आप यहाँ पे 175% करते हैं तो आपके यहाँ पे जो स्पीकर है वो यहाँ पे डैमेज भी हो सकते हैं। अपने मोबाइल के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सेट करना है, ठीक है, और इसको यहाँ पे छेड़छाड़ नहीं करना है। ऐसे आप यहाँ पे इस एप्लीकेशन में सारी सेटिंग सेट कर देंगे ना, उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, मोबाइल के यहाँ पे होम स्क्रीन में यहाँ पे आ जाना है। फिर आपको यहाँ पे क्या है, नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पे ऐसे करके स्वाइप डाउन करना है। आप यहाँ पे देखेंगे जो यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर है ना, उसकी यहाँ पे नोटिफिकेशन यहाँ पे सेटिंग आ रही है। यहीं से आप यहाँ पे क्या है, इसको बूस्टर वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं, बंद आप यहाँ पे कर सकते हैं। जब भी आपको यहाँ पे जरूरत है ना, तब आप इसका यहाँ पे क्या एक्टिवेशन यहाँ से कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं जो यहाँ पे एप्लीकेशन है ना, कहां से डाउनलोड करनी है और यहाँ पे किससे करनी है। प्ले स्टोर में जाना है, वॉल्यूम बूस्टर आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। यहाँ पे सेकंड आ रहा है ब्लू कलर का, वॉल्यूम प्लस वॉल्यूम बूस्टर साउंड। इस एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे डाउनलोड कर देना है। कैसे इसको यहाँ पे यूज करते हैं, इंटरफेस मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कैसे आपको यहाँ पे इसको सेट करना है। तो गाइस ये थी कुछ सीक्रेट सेटिंग। अगर आप इनको यहाँ पे अनेबल कर देते हैं, स्पीकर वॉल्यूम यहाँ पे इंक्रीज होने वाला है। चैनल पर नए सब्सक्राइब करना है, लाइक करना और शेयर करना है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।